रांची के कांके में स्थित कोल्ड स्टोरेज में करीब 2.5 करोड़ की सब्जियों पर खतरा मंडरा रहा है। लगातार बारिश से भवन की स्थिति और खतरनाक हो गई है। कोल्ड स्टोरेज की क्षमता करीब 2600 एमटी है। यहाँ करीब 2500 मीट्रिक टन मक्का और आलू रखा हुआ है। आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से आए एनडीआरएफ की टीम ने अमोनिया गैस के रिसाव से होने वाले संभावित खतरे को दूर कर दिया है। साथ ही सब्जियों को कोल्ड करने के लिए अमोनिया के प्रवाह को रोक दिया गया है। ऐसा कोल्ड स्टोरेज के भवन में दरार पड़ जाने के कारण हुआ है।